अरे दोस्तों, आज एक आदमी मेरे पेट्रोल पंप से बिना पैसे दिए ही पेट्रोल डलवा के भाग गया। अब वह इसी रास्ते से अपनी गाड़ी में जा रहा है। आज तो मैं उस आदमी का चूरमा बना दूंगा। चलो देखते हैं क्या मैं उस आदमी को पकड़ पाता हूँ या फिर नहीं। यह वही आदमी है जो पेट्रोल डलवा के भाग गया था। अब मैं इसके साथ में क्या करता हूँ वो देखने से पहले मैं आपको एक जादू सिखाता हूँ। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फिर रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर 2 सेकंड तक दबा कर रखिए, तो एक ऐसा जादू होगा जिसे अब आप भी कर सकते हैं।